एक छोटी सी बिल्ली थी, बहुत मासूम, बहुत प्यारी। हर दिन एक बुजुर्ग औरत उसके लिए दूध रख जाती थी। धीरे धीरे दोनों एक दूसरे की जिंदगी बन गए। लेकिन एक दिन वो औरत अचानक घर से बाहर नहीं आई। बिल्ली दूध के खाली कटोरे को देखती रही। उसकी मासूम आंखों में इंतजार भर गया। पड़ोसियों ने बताया, वो अब कभी वापस नहीं आएंगी। उस रात बिल्ली उसी दरवाजे के पास बैठी रही जहां उसे आखिरी बार प्यार मिला था। आज भी लोग कहते हैं, वो बिल्ली हर शाम उसी दरवाजे पर लौटी है। शायद उम्मीद को मरना नहीं आता।